नमस्कार। आज हम आपके बीच लेकर आए हैं अज्ञे की कविताएं। हरी घास पर क्षण भर और कलगी बाजरे की। प्रस्तुत है कविता हरी घास पर क्षण भर। आओ बैठें इसी ढाल की हरी घास पर। माली चौकीदारों का ये समय नहीं है और घास तो अधुनातन मानव मन की भावना की तरह सदा बिछी है हरी। न्योती कोई आकर रोंदे। आओ बैठो तनिक और सटकर कि हमारे बीच स्नेह भर का व्यवधान रहे बस। नहीं दरारें सभ्य शिष्ट जीवन की। चाहे बोलो चाहे धीरे धीरे बोलो, स्वगत गुनगुनाओ चाहे चुप रह जाओ। हो प्रकृष्ट तनोमत कटी छटी उस बाढ़ सरीखी। नमो खुल खिलो सहज मिलो। अंतः स्मित अंतः संयत हरी घास सी क्षण भर भुला सके हम। नगरी की बेचैन बुदुकती गड्डमड अकुलाहट और न माने उसे पलायन। क्षण भर देख सकें आकाश धरा दुर्वा मेघाली। पौधे लता डोलती फूल झरे पत्ते तितली भुनगे। फुनगी पर पूंछ उठाकर इतराती छोटी सी चिड़िया। और न सहसा चोर कह उठे मन में प्रकृतिवाद का स्खलन, क्योंकि युग जनवादी है। क्षण भर हम न रहें रहकर भी सुने गूंज भीतर के सूने सन्नाटे में किसी दूर सागर की लोल लहर की, जिसकी छाती की हम दोनों छोटी सी सिहरन है, जैसे सीपी सदा सुना करती है। क्षण भर लय हो मैं भी तुम भी और न सिमटे सोच की हमने अपने से भी बड़ा किसी भी अपर को क्यों माना। क्षण भर अनायास हम याद करें तिरती नाव नदी में, धूल भरे पथ पर आषाढ़ की भभक झील में साथ तैरना। हंसी अकारण खड़े महावट की छाया में, वदन घाम से लाल स्वेद से जमी अलक लट चिड़ों का वन। साथ साथ दुल की चलते दो घोड़े, गीली हवा नदी की फूले नथुने भर्राई सीटी स्टीमर की। खंडहर ग्रंथित उंगलियों बांसे का मधु, डाकिये के पैरों की चाप, अधजानी बबूल की धूल मिली सी गंध, झरा रेशम शिरीष का कविता के पद। मस्जिद के गुम्मद के पीछे सूर्य डूबता धीरे धीरे। झरने के चमकीले पत्थर, मोर मोरनी घुंघरू संथाली झूमर का लंबा कसक भरा आलाप। रेल का आह की तरह धीरे धीरे खिंचना। लहरें आंधी पानी। नदी किनारे की रेतों पर बिते भर की छा झाड़ की। अंगुल अंगुल नाप नाप कर तोड़े तिनकों का समूह। लू मौन याद कर ले अनायास और न माने हम अतीत के शरणार्थी हैं। स्मरण हमारा जीवन के अनुभव का प्रत्यावलोकन, हमें न हीन बनावे प्रत्यभिमुख होने के पाप बोध से। आओ बैठें क्षण भर, ये क्षण हमें मिला है नहीं नगर सेठों की फैयाजी से। हमें मिला है ये अपने जीवन की निधि से ब्याज सरीखा। आओ बैठें क्षण भर तुम्हें निहारूं, अपनी जानी एक एक रेखा पहचानूं। चेहरे की आँखों की अंतर मन की हमारी
सांझी की अनगिनत स्मृतियों की। तुम्हें निहारूं झिझक ना हो कि निरखना दबी वासना की विकृति है। धीरे धीरे धुंधले में चेहरे की रेखाएं मिट जाएं, केवल नेत्र जगें उतनी ही धीरे। हरी घास की पत्ती पत्ती भी मिट जावे, लिपट झाड़ियों के पैरों में, और झाड़ियाँ भी घुल जावें क्षिति रेखा के मसृण ध्वांत में। केवल बना रहे विस्तार हमारा बोध मुक्ति का, सीमाहीन खुलेपन का ही। चलो उठें अब तक हम थे बंधु सैर को आए। देखे हैं क्या कभी घास पर लोटपोट होते सत भये शोर मचाते? और रहे बैठे तो लोग कहेंगे धुंधले में दुबके प्रेमी बैठे हैं। वो हम भी तो ये हरी घास ही जाने, वो हम हो भी तो ये हरी घास ही जाने, जिसके खुले निमंत्रण के बल जग ने सदा उसे रौंदा है और वो नहीं बोली। नहीं सुने हम वो नगरी के नागरिकों से जिनकी भाषा में अतिशय चिकनाई है साबुन की, किंतु नहीं है करुणा। उठो चलो प्रिय। दूसरी कविता कलगी बाजरे की। हरी बिछली घास डोलती कलगी छरहरे बाजरे की। अगर मैं तुमको ललाती सांझ के नभ की अकेली तारिका अब नहीं कहता, या शरद के भोर की निहार न्याही कोई टटकी कली चंपे की वगैरह, तो नहीं कारण कि मेरा हृदय उथला, या कि सूना है, या कि मेरा प्यार मैला है, बल्कि केवल यही ये उपमान मैले हो गए हैं। देवता इन प्रतीकों के कर गए हैं कूच। कभी बासन अधिक घिसने से मुलम्मा छूट जाता है, मगर क्या तुम नहीं पहचान पाओगी? तुम्हारे रूप के तुम हो निकट हो इसी जादू के, निजी किसी सहज गहरे बोध से, किस प्यार से मैं कह रहा हूँ। अगर मैं ये कहूँ बिछली घास हो तुम, लहलहाती हवा में कलगी छरहरे बाजरे की। आज हम शहरातियों को पालतू मालंच पर सवरी जूही के फूल से सृष्टि के विस्तार का, ऐश्वर्य का, औदार्य का कहीं सच्चा कहीं प्यारा एक प्रतीक बिछली घास है, या शरद की सांझ के सोने गगन की पीठिका पर डोलती कलगी अकेली बाजरे की। और सचमुच इन्हें जब जब देखता हूँ, ये खुला वीरान संस्कृति का घना हो सिमट आता है, और मैं एकांत होता हूँ समर्पित। शब्द जादू हैं, मगर क्या समर्पण कुछ नहीं? धन्यवाद।